तिसऱ्यांदा नाद पुरा करायचा नादच पुरा करायचा तिसऱ्यांदा दादा हो आम्हाला आनंद आणि अभिमान आहे की आमचा भाऊ कालकथित प्रवेश नक्की गेल्यानंतर सुद्धा आमची भाऊजई एकटी असूनही हरली दाली खचली आमची भाऊजई लढली आमची वहिनी भिडली

हमें विधानसभा में देना है अंधेरी के अंदर अगर अपने को डीएसटी तो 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 के अंदर भी फ्री होगा आपने देखा होगा जो बाहर से बीजेपी के नेता आते ये जो महायुक्ति की सरकार थी ये महायुक्ति की सरकार थी एक नंबर की झूठी सरकार ये लोगों ने पिछले दस साल के अंदर झूठ क्या अलावा

स्वागत <laughs> केल्यावर आई आमच्या गल्लीतल्या पोरांना सांगायची अय पोर हो शाळेतील येता येता माझ्या लक्षाला मी आनंद तरी गेले आई असे का सांगायची कारण शाळेतून येताना मुलगा हळवे लागायचा आणि आईला असं वाटायचं की आपलं लेखू हळवे ओलांडताना अपघात नाही झाला पाहिजे गल्लीतली पोर सुरक्षितपणे घरी आणायची आज परिस्थिती राहिली आता आम्ही आमच्या लेख त्यांना बस करतो रिक्षा देतो नुसतं एवढंच नाही तर लेकरांच्या हाताच बोर धरून स्वतः बिल्डिंग मधला खाली उतरतो लेटरला स्वतः बस मध्ये बसवतो डोळ्यासमोर बस दिसेल अशी होईपर्यंत जागचे नाही तरी सुद्धा लेकरू शाळेतून घरी येईपर्यंत जीवाची नसतो कुठून आले हे वातावरण आमच्यातल्या तीन तीन चार चार वर्षाच्या आठ आठ दहा वर्षाच्या लेकरांच्या समोर आम्ही घरात बलात्कार हा शब्द

बघा कुठल्याही खात्याचा मंत्री हा त्या खात्यातल्या कर्मचाऱ्यांचा पालक म्हणून काम केलं पाहिजे परंतु देवेंद्र फडणवीस इथल्या पोलिसांचा सन्मान राखू शकत नाही इथल्या पोलिसांचा त्यांच्या मंत्रीचा त्यांच्या अभ्यासाचा

मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी से शैलेंद्र भाई कामड़े शांताराम पाटकर जी मोहम्मद शकी भाई यूपी गोरखपुर जी यह मंचा और उपस्थित कांग्रेस राष्ट्रवादी कांग्रेस शरद जी पवार साहेब सीपीआई सीपीओ आम आदमी पार्टी समाजवादी पार्टी क्षेत्रीय कामगार पक्ष

आता पुन्हा एकदा तुम्ही मला निवडून द्या तुमची साथ तुमचा विश्वास तुमचा आशीर्वाद मला हवाय आणि या सगळ्यात मोठा आधार आहे जी आंबेडकरचे प्रत्येक व्यक्ती माझ्या सोबत आहे एक जी लढाई आपण लढतोय भ्रष्टाचारा विरुद्ध शिष्टाचार त्याकरता करता तुम्ही माझ्या आहात पुन्हा एकदा सगळ्यांचे आभार मानते आणि माझे दोन शब्द संपवते जय हिंद जय महाराष्ट्र जय भीम

आतुरतेने वाट पाहताय त्या सुषमा तही अंधारे आमच्या ओमन येत्या या थोड्याच वेळात येणार आहेत ती जी तोप दडकणार आहे त्यानंतर तुम्ही उत्सुक आहात त्यामुळे मी भरपूर असं लिहून आणलं होतं भाषण तयार केलं होतं पण मला पाच मिनिटं दिलेली आहेत पुन्हा एकदा सगळ्यांना नमस्कार करते अंधेरीच्या सर्वांगीण विकासासाठी मी कटिबद्ध आहे की उन्होंने बहुत सारी समस्या है हमारे एरिया में छोटे छोटा पानी का प्रॉब्लम है और जो भी छोटे छोटे है उसके लिए हमको सपोर्ट करने की बात की है और हम इसीलिए पार्टी से जोड़ने के लिए जो वादे जो किए गए हम उम्मीद करते हैं कि वो हमारे पूरी करेंगे और हम ये जो इलेक्शन में का था कि हम सोशल चाहते सके और मेरा पूरा का और मसाइल चलाना है हम सबको तो मिलकर और हमारे अंधेरा छाव उसको दूर करना है और भ्रष्टाचार मुक्त सरकार बनाना है मेरा पूरा जबान से माँ बाप का नाम दिल में अल्लाह का नाम आप सभी भाई बहनों को मेरा सलाम मैं कौन से से खड़ा हुआ अपनी के लिए खड़ा हुआ था अपनी कौम, था? अपनी कौम का एक लीडर बनू उनकी जो भी समस्या है उनको लेकर जाऊ और उनकी समस्याओं का हल करूं। लेकिन मेरे कुछ दोस्त माकान नगर के ईशो भाई इमरान भाई प्रमोशन शिंदे जी मेरे साथ तीन दिन तक इस टॉपिक पे डिस्कस करते रहे मैंने उनके सामने जो भी मेरी फॉर्म की बात की मैंने उनके सामने रखी उन्होंने मुझे आज सुबह अनिल भरत के घर पर लेकर गए अनिल भरत ने मेरी सारी बातें जो भी थी वो मानी क्योंकि वो जनता के हित में थी मेरी फॉर्म के हित में थी सारी

हेच समीकरण होत जवळपास सत्तर ते ऐंशी टक्के उत्तर भारतीय आणि मराठवाड्यातील म्हणजे मराठवाड्यातल्या सगळ्या जिल्ह्यातील लोक होते आता दोन दिवस पूर्वी सन्मान मुख्यमंत्री महाराष्ट्र सर सांगितले नाही नाही nah, आम्ही आता जास्त वाढवणार नाही ना कारण खूप पैसे लागतात आम्ही हे तीन हजार गोष्ट केलं तेव्हा त्या समितीमध्ये दहा दिवस याच्यावर चर्चा झाली उद्धव साहेबांना शरद पवार साहेबांसोबत बसून चर्चा झाली आणि आम्ही त्यांना दाखवलं की इतका खर्च होणार प्रत्येक वर्षी तीन हजार रुपये दिला आणि दोन्ही नेत्यांनी त्याला सरपती दिलं आणि नंतर आम्ही घोषणा केली हे खाली थोड मी बोलण्याचं निकट नाही आमच्या बजेट पहिला बजेट मध्ये याचा आम्ही प्रावधान करणार आणि तीन हजार रुपये तुम्हाला हंड्रेड पर्सेंट तुमच्या अकाउंट मध्ये प्रत्येक महिन्यात उमेदवार शिवसेना उद्धव बाला ठाकरे भट्टाचे श्रीमती पूजाताई लटके जी माझे मित्र क्लाइव डायस सलीम मक्कान जी कम्युनिस्ट पक्षाचे नेते माझे मित्र शैलेंद्र कांबळे जी दिलीप माने साहब शिवसेना प्रमुख नेते मनोहर पांचालजी, जी माजी नगर सेविका रूपाली ताई पावस्कर विलास शिंदे जी माजी नगर सेवक नितिन सलाकले

सावंत जी अशोक देशपांडे जी हेडना जी शंकरम पाटिल जी सर्व उपस्थित बंधू बंधू आणि मित्र तीन दिवस बाकी आहे महाराष्ट्र विधानसभाची निवडणूक 22 तारखेला 20 तारखे पण सर्वातचे चेहरे असं दिसतेय की महाविकास आघाडीची सरकार 26 तारखेला नक्की बडणार आहे सत्ता हिसकती को और यहाँ हरे खरे एक जना तमाम को सलाम करता हूँ जिन्होंने अपनी कड़ी मेहनत से इस धारा की धरती को अपने पसीने से सींच करके Yeah. <laughs> दो भाई। वो भाई। चारी क्राइग मेरे साथ थे। मैं और क्राइग भाई। को मिलने गए थे मीटिंग में सब अधिकारी दिल्ली के हो और बोले नहीं, हम गए खर्च होता है यह स्थिति है अगर ये क्रेडिट जाता है तो लिख जाता है लटके को आज वो काम का बचाए और मेरे बंदू उनका जीतना इसके लिए जरूरी है एक भ्रष्टाचारी चीटर को खत्म करना है और दूसरे तरफ जो हमारी सरकारी यूनिट है उसको बचा के रखना है चिनाई कॉलेज मैंने ऋतुजाताई को कहा कि तुम भिड़ो चुके और आज चिनाई कॉलेज अनुदान पर भले चल रहा है चिनाई कॉलेज को मैंने बचाया लेकिन बाद में उसको चलाने का अगर टिकाया तो ऋतुजाताई लख और आज इस माध्यम के आप क्या आपको बताना गौतम नगर महाविकास आघाड़ी की हमारी उम्मीदवार ये विधानसभा चुनाव लड़ रही है और सामने जो भी उम्मीदवार है उसके बारे में जनता पूरी जानती है यह लड़ाई खाली चुनावी लड़ाई नहीं है ये विचारों की मुद्दों की और हक की लड़ाई है एक प्रवृत्ति की लड़ाई है एक तरफ बहुत ही सुशील एजुकेटेड और शालीन व्यक्ति है और सामने वाले के बारे में मैं ज़्यादा कुछ नहीं बताऊंगा तो पूरे जानते हैं मैं जाया नहीं करूंगा लेकिन हमें पूरा विश्वास है अंधेरी की जनता सब जानती है और हमारे प्रत्याशी को ज़्यादा से ज्यादा वोट के देख मैं आज मैं आपसे एक चीज पूछना चाहता हूं आपने पूर्व विधानसभा में काफी काम किया हुआ है आपके चर्चे आपके चर्चे हर गली हर मोहल्ले में आज इस मंच के माध्यम से आप क्या बताना चाहेंगे लोगों को लोगों को यही बताना है कि एक ईमानदार व्यक्ति ईमानदार हमारी जो यहाँ की उम्मीदवार है ऋतुजा लटके उनको बहुत ही अच्छे ऊटो से यहाँ से चुन के लाना है ये मैं लोगों को आज भाज़े, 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 मैं एक चीज आपसे ये चीज कहूंगा कि जो आपने कार्य किए हुए हैं सुभाष नगर से लेकर के पूरे अंधेरी विधानसभा क्या कार्य आज तक किसी व्यक्ति ने दोबारा उस कार्य को किया हुआ है नहीं देखिए लोग लोग लो, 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 लोगों को जब लोक प्रतिनिधि का काम ही होता है उन्होंने मेहरबानी नहीं करता है लोगों का काम करना है इसलिए तो चुन के देते ना और भी लोगों ने क्या ऐसा कुछ नहीं महीने किया उसके बाद किसी ने नहीं किया ऐसा नहीं होता सब करते रहते अपने अपने जो आज मरोल हो गया कुंदौली हो गया उपाध्याय नगर हो गया सुभाष नगर हो गए जैसा आज पत्रकारिता के माध्यम से लोग अपनी आवाज उठा रहे हैं क्या ये सब इस्लाम आज सुरक्षित है अभी इसलिए तो मैंने क्या कहा शुरू में ईमानदार व्यक्ति को चुन के देने से इस्लाम सुरक्षित रहेगा अगर ईमानदार व्यक्ति को हम नहीं चुनेंगे बेमानों को चुन के देंगे तो तकलीफ होनी है तक उत्तर भारती का सवाल है रमेश लटके जी को उत्तर भारती के चहेते नेता माने जाते थे सारे उत्तर भारती को बहुत प्रेम करते थे वो भी उत्तर भारतीयों से बहुत लगाव रखते थे और ये शुरुआत से ही जब शाखा प्रमुख बने इसके बाद एम बने दो दो बार एम बने तब से उन्होंने उत्तर भारतीयों के साथ ही संबंध ज्यादा था और ज़्यादा करके उत्तर भारतीय उनके साथ जुड़े थे आज वही वजह है कि उनके न रहने के बाद भी उनकी पत्नी आ, जो तो चुनाव लड़ रही हैं उसमें आप देख देख रहे हैं कि काफी बड़े बड़ी तादाद में उत्तर भारतीय उमड़े हुए हैं और लोग उनका साथ दे रहे हैं मेरा प्रश्न यह नहीं तो मेरा प्रश्न यह था कि जो आज अंधेरी में माहौल चल रहा है झोपड़पट्टी इस्लाम को लेकर के तो जैसे महाराष्ट्र में सब जगह पर इस्लाम बने हुए हैं तो इस पर आप क्या कहेंगे मरोल में झोपड़पट्टी बनी हुई है उसके बाद उपध्यान नगर हो गया सुभाष नगर हो गया नहीं उसके बारे में यही मैं कहूंगा कि उत्तर ये जितनी झोपड़ा बनी हुई है स्लम जो एरिया है, है उनको अगर सुरक्षित रखना न्याय पाना है तो रिजुजा रमेश लड़के को चुनाव जिता के लाना पड़ेगा और इसीलिए काफी लोग स्लम वाले देखे होंगे साथ दे रहे हैं कि हमारी हमारा झोपड़ा सुरक्षित रहे ताकि हमको घर के बंदे घर मिले और हमारे साथ न्याय हो सके सर आज की सभा जो इसके बारे में बताइए क्या है ऐसा है आज की सभा जो है ये गौतम नगर में इसीलिए है कि इस शिवसेना के हमारे उपनेता है सुषमा अंधारे जी उसी के साथ में मुंबई अध्यक्ष सांसद वर्षाताई गायकवाड़ और यहाँ के पूर्व मंत्री हमारे सुरेश शेट्टी जी यहाँ पर आने वाले हैं इस एम में पिछले दस साल जो कुछ हुआ है वो लोगों तक पहुंचाने के लिए लोगों को पता होना जरूरी है और इसीलिए आज ये तीनों दिग्गज नेता हमारे महाविकास आगाड़ी के आज इस सभा को संबोधित करने वाले आज उत्तर भारतीयों और मराठियों राजनीति चल रही है पर आप क्या दे? ऐसा है कि उत्तर भारतीयों ने हमेशा शिवसेना को साथ दिया आज नहीं तो पहले से साथ देते आ रहे हैं हमारे काफी नगर सेवक हमारे हमारे जो विधायक थे वो उनके साथ में ही उन्होंने काम किया है और भारी संख्या से हमको यहाँ से जिता के भी दिया है आपने अगर पूर्व इतिहास जो देखा होगा तो हमारे काफी नगर सेवक इस अंधेरी विधानसभा में हमारे मराठी हो उत्तर भारतीय हो हमारे गुजराती भाई हो सभी धर्म के फिर वो मुस्लिम हो कैथलिक हो तो ये अंधेरी एक सर्वभाषिक ऐसा विधानसभा रह चुका है और उसमें सभी लोगों ने शिवसेना को हमेशा बहुत अच्छे से साथ दिया आप राजनीति में काफी पुराने हो चुके हैं और मैं आपसे आज एक चीज ये पूछूंगा कि उत्तर भारतीयों को लेकर के आप आज इस के माध्यम से क्या बताना चाहते हैं और जो इस्लाम मस्ती झोपड़ पट्टी है जैसे कि मरोल हो गई और गुंदावली हो गई विशेष तौर